हेलो फ्रेंड्स, किचन फ्लेवर विद विभा में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ नवरात्रि स्पेशल में चाय के साथ खाने के लिए एक पोटैटो स्नैक्स की रेसिपी शेयर करूंगी। ये बहुत ही करारे बनते हैं और चाय के साथ तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलते हैं अपने स्नैक्स बनाने। तो चलिए, व्रत में खाने के लिए फलाहारी स्नैक्स बनाने के लिए अपने इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। मैंने लिए 250 ग्राम उबले हुए आलू हैं जिसको मैंने उबाल लिया है। 1 छोटी चम्मच सेंधा नमक है, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च है, ये 2 हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया जिसको मैंने मिक्सी में मोटा मोटा पीस लिया है, और ये 2-3 टीस्पून कुट्टू का आटा है। तो चलिए अब शुरू करते हैं बनाना। तो चलिए, सबसे पहले हम एक बड़ा बर्तन लेते हैं और इसमें अपने आलूओं को हम मोटा मोटा एक आलू के 8 पीस करते हुए इसको काट लेते हैं। हमें आलू बहुत ज़्यादा छोटे नहीं करने हैं। अब सबसे पहले हम अपने आलूओं में नमक स्प्रिंकल करेंगे। काली मिर्च, और ये जो मैंने हरा मिर्च और हरा धनिया पीस के रखा था ये भी इसी में डाल देंगे। इनको अच्छी तरह से हिलाएंगे जिससे इसकी कोटिंग सारे आलूओं पे अच्छी तरह से हो जाए। देखिए, मेरे आलूओं पे सब मसालों की कोटिंग हो गई है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा कुट्टू का आटा स्प्रिंकल करेंगे। बस इसको मैं ऐसे हिलाते हुए जब तक हम अपने आलू मिक्स कर रहे हैं, एक तरफ हम अपना ऑयल रख देते हैं डीप फ्राई के लिए। अगर आप चाहें तो हाथों का यूज़ भी कर सकते हैं इसको मिक्स करने के लिए, जिससे सारे आलूओं पर हमारी मसाले की और आटे की कोटिंग अच्छी तरह से चढ़ जाए। बस अब हम इसको डीप फ्राई करते हैं। अच्छी तरह से गर्म हो गया। अब हम इसमें अपने आलूओं को डालते जाएंगे। बस इसको 2 मिनट अभी हमको नहीं छेड़ना है, ऐसे ही सिकने देंगे, फिर हम इसको पलटेंगे। चलिए, अब हम अपने आलू को पलट लेते हैं। गैस थोड़ी सी तेज कर लेंगे। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हम डीप फ्राई करेंगे। मेरे ये आलू अच्छे से गोल्डन ब्राउन सेक के तैयार हो गए हैं। अब हम इन्हें ऑयल से बाहर निकाल लेते हैं। बस इसी तरह मैं एक बैच के आलू को और फ्राई कर लूँगी।
मेरे ये भी आलू सिक्के तैयार हो गए। अब हम इन्हें भी बाहर निकाल लेते हैं। तो देखिए मेरे बहुत ही टेस्टी फलाहारी पोटैटो स्नैक्स बनके तैयार है। आप इसे चटनी, रेड चटनी, सॉस किसी भी चीज़ के साथ सर्व कर सकते हैं, लेकिन व्रत में आपको खाना है तो आपको इसको व्रत की चटनी के ही साथ खाना पड़ेगा। आप इस नवरात्रि इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे लिख के बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही दिए गए बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बाय बाय।